अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज 5 दिसंबर 2025 H1 टावर कंस्ट्रक्शन अपडेट। ये हमारा ग्राउंड प्लस 34 का टावर है और HMR का फ्लैगशिप टावर है। ये इसका ग्रे स्ट्रक्चर अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुका है और फिनिशिंग वर्क कंप्लीट होने जा रहा है। 2026 के दिसंबर में इसकी पोजीशन है। ये इसका डाउनटाउन फेज़ है कंप्लीट। ये आप देख सकते हैं, ये पूरा डाउनटाउन फेज़ है हमारा, जो इस टावर के डाउनटाउन अपार्टमेंट्स को व्यू मिलेगा। ये कंप्लीट व्यू है इसका। मोर अपडेट्स के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। थैंक यू सो मच।